بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم اس کی رحمت و برکت اور خیر و عافیت ہم سب تک پہنچے اور ہم اپنے گھروں میں خوش و خرم رہیں آمین چلیے اسی دعا کے ساتھ ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں بریانی کی کچھ ریسپی شیئر کرنے کے بعد آج ہم آپ سے بہت ہی ہیلدی مٹن پلاؤ کی ریسپی شیئر کریں گے جس میتھڈ سے اور انگریڈینٹ سے ہم اسے تیار کریں گے اس سے اس کا ٹیسٹ بہت ہی ڈیلیشیس ہوگا اس کو ہم بہت ہی کم مسالوں سے تیار کریں گے جس سے اس کا اپنا فلیورز اس کی فریگرنس اور ٹیسٹ بہت ہی یونیک ہوگا اس میں ہم آپ کو مٹن کی صحیح ایکوریٹ کوانٹیٹی اور رائس کی میجرنگ بھی بتائیں گے تو یہاں پر میں نے مٹن اور رائس کی صحیح میجرمنٹ اور تمام ڈرائی اسپائسیز جو گریوی میں جائیں گے ان سب کی کوانٹیٹی ڈسکرپشن باکس میں دے دی ہے وہاں سے دیکھ سکتے ہیں یہ پیاز ان کو میں نے اس طرح سے سلائسیز میں کٹ کر لیا آپ اس کو چاپ بھی کر سکتے ہیں اور یہ فریش انگریڈینٹ ٹماٹر اس کا میں نے پیل اور سیڈ کو آف کر دیا تھا یعنی کہ اس کے اندر کے سیڈ بھی نکال دیے تھے اور اس کا پیل بھی آف کر دیا تھا اور پیاز یہ میں نے 500 گرام پیاز لے کر اس کو میں نے اس طرح سے ڈارک براؤن کر لیا تھا اور یہ ادرک اس کو بھی میں نے فائنلی چاپ کر لیا تھا اور یہ لہسن اس کو بھی اس طرح سے فائن چاپ کر لیا تھا اور یہ سبز مرچ اس کو ہم سلائس میں کاٹ کر ایڈ کریں گے یعنی ایک مرچ کے ہم 2-3 پیسز کر لیں گے تو یہاں پر میں نے چاول کی کوانٹیٹی 1.5 kg یعنی 1.5 kg لیے ہیں تو مٹن کی کوانٹیٹی اس سے زیادہ ہوگی کیونکہ مٹن پکنے کے بعد شرنک ہو جاتا ہے چاول پکنے کے بعد ڈبل ہو جاتے ہیں اور مٹن پکنے کے بعد اس کی کوانٹیٹی کم رہ جاتی ہے اس طرح کے میں نے پیسز اس کے کروا لیے تھے اور اس کو اب 10 منٹ تک پانی میں سوک کر دیں گے تاکہ اس کا ایکسیس بلڈ نکل جائے بلڈ اس کے ٹیسٹ کو اور پلاؤ کے کلر کو خراب کرتا ہے آپ اس کی جگہ چکن اور بیف کا بھی میٹ لے سکتے ہیں لیکن جو مزہ ہمیں مٹن کے میٹ میں آئے گا وہ اس سے اتنا پرفیکٹ نہیں ہوگا اور یہ ڈرائی اسپائسیز اس میں یہ بے لیف ہے اور یہ سینیمن سٹک یعنی دال چینی کے یہ ٹکڑے لیے ہیں اور یہ کورسلے پیسا ہوا دھنیا پاؤڈر اور زیرہ اس کو بھی ہلکا ہلکا کوٹ لیں گے ان کو میں نے ہلکا سا روسٹ کر لیا تھا روسٹ کرنے سے یخنی میں اس کا بہت اچھا ٹیسٹ آئے گا یہ زیرہ ہے اس میں میں نے شاہی زیرہ اور یہ سفید زیرہ دونوں کو مکس کر کے فرائی کر لیا تھا اور یہ لونگ اور بادیان کا پھول ثابت نہیں تھا یہ اس طرح سے اس کے 2-3 پیسز تھے اس کو ہم ایڈ کر دیں گے اور ساتھ ہی بڑی الائچی کے 3-4 پیس اور یہ تھوڑی سی فلیکس سیڈ اور یہ فینل سیڈ یعنی یہ سونف کے بیج اس کے ساتھ پلاؤ میں بہت اچھا ٹیسٹ آتا ہے اور سالٹ اس کو ہم اپنے ٹیسٹ کے مطابق ایڈ کریں گے اور اسی طرح ریڈ چلی اس کو بھی ہم اپنے ٹیسٹ کے مطابق ایڈجسٹ کریں گے اس میں ہم سبز مرچ کا زیادہ استعمال کریں گے اس لیے اس کا استعمال کم ہوگا تو یہ جائفل اور جاوتری اور سبز الائچی اور زعفران اس کی تھوڑی سی پنچ ایڈ کریں گے اور یہ کیوڑا ایسنس ہے اس کو ہم خوشبو کے لیے یعنی اچھی فریگرنس کے لیے ایڈ کریں گے اگر آپ کے پاس واٹر روز ہے تو آپ اس کا 1 ٹیبل اسپون ایڈ کر دیجئے اس کے ساتھ پلاؤ میں اچھی فریگرنس آتی ہے یہ سب ڈرائی اسپائسیز پلاؤ کی یخنی میں ایڈ ہوں گے تو اب ہم کوکر کو ہم نے گرم کر لیا اچھے سے جب کوکر گرم ہو گیا تو اس میں یہ فرائی کیا ہوا پیاز ایڈ کر دیں گے یہ ٹائم کی کو بچانے کے لیے یعنی ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے تو میں نے اس کو فرائی کر کے رکھ لیا تھا اب اس میں لہسن اور ادرک کو بھی ہم ایڈ کر دیں گے اور اس کو لائٹ گولڈن ہونے تک پکائیں گے یعنی جب لہسن ادرک کا کلر چینج ہو جائے گا تو پھر ہم اس میں ٹماٹر ایڈ کر دیں گے اور گیس کا فلیم ہم میڈیم ہی رکھیں گے میڈیم فلیم پر ہم اس کو پکائیں گے جب ہم کوکر کو اچھی طرح سے یعنی کہ ہیٹ کر لیں گے گرم کر لیں گے تو پھر ہم اس میں ایڈ کریں گے اگر آپ نے ٹھنڈے کوکر میں یا ٹھنڈے برتن میں اس کو ڈال دیا تو یہ چپکے گا اس پلاؤ میں ہم دیسی گھی کا یوز کریں گے اگر آپ کو کوئی ہیلتھ پرابلم نہیں ہے تو آپ اس دیسی گھی میں اس کو بنائیں اگر آپ کو کوئی ہیلتھ پرابلم کا ایشو ہے تو آپ اس میں اپنی من پسند کا آئل ایڈ کر سکتے ہیں اب میں اس میں میں نے ٹماٹر کو ایڈ کر دیا اب ٹماٹر کو بھی ڈال کر ہم اس کے کلر چینج ہونے تک اس کو پکائیں گے
तो यहाँ पर मैंने कुछ मटन के स्कीवर फ्राई होने के लिए रख दिए। इसको हम पुलाव के ऊपर अरेंज करेंगे, यानी इसके साथ हम पुलाव की गार्निश करेंगे। तो यहाँ पर टमाटर का पानी भी ड्राई होना शुरू हो गया है, यानी टमाटर का कलर चेंज हो गया और प्याज भी अच्छे से गल गया और इसमें लहसुन अदरक भी अच्छे से गल गया। तो अब हम इसमें बीट किया हुआ योगर्ट यानी दही ऐड कर देंगे। दही डालकर इसको भुनेंगे, जब इसका पानी ड्राई हो जाएगा तो इसमें हम ड्राई स्पाइसेस ऐड करेंगे जो हमने पुलाव के आप लोगों को पहले बताए थे, और ड्राई स्पाइसेस ऐड कर देंगे और साथ ही इसमें हम मटन ऐड कर देंगे। मटन को हम गर्म पानी में पहले 10 मिनट तक सोक कर देंगे। गर्म पानी में उसको जब 10 मिनट तक सोक करेंगे तो उसका तमाम एक्स्ट्रा ब्लड पानी में रिलीज़ हो जाएगा, जिससे मटन क्लीन हो जाएगा और जो मटन के अंदर से ब्लड की हींग सी स्मेल होगी वो ख़त्म हो जाएगी। इस पोजीशन पर जितनी अच्छी ग्रेवी बनेगी उतना ही पुलाव में अच्छा टेस्ट आएगा। जब अच्छी तरह से दही का पानी ड्राई हो जाएगा, दही का कलर चेंज हो जाएगा, इसमें ड्राई स्पाइसेस भी ऐड होंगे। अब इसमें मटन डालकर हम इसको भुनेंगे। जब मटन का कलर चेंज हो जाएगा यानी हम इसको 10 से 15 मिनट तक इसको कुक करेंगे, फिर हम इसमें गर्म पानी ऐड कर देंगे। फिर गर्म पानी ऐड करने के बाद इसका लिड कवर कर देंगे। अब इस मटन को हम ऐड करके 10 से 15 मिनट तक भुनेंगे। जब इसका पानी अच्छे से ड्राई हो जाएगा और मटन में एक अच्छी सी खुशबू आने लगेगी तो फिर हम इसमें गर्म किया हुआ पानी ऐड करेंगे। अब इस मटन को भूनकर हमने इसमें ठंडा पानी ऐड नहीं करना, हमने इसमें गर्म पानी ही ऐड करना है। अगर हमने इस पोजीशन पर ठंडा पानी ऐड कर दिया तो इससे मटन का स्टफ़ हार्ड हो जाएगा, यानी जिसको हम अपनी ज़बान में कहते हैं चीड़ा, चीड़ापन सा इसमें आ जाएगा। अगर हमने इस फ्राई किए हुए भुने हुए मटन में ठंडा पानी ऐड किया तो इससे इसका स्टफ़, अब मैंने गर्म किया हुआ पानी इसमें ऐड कर दिया, हम पानी उतना ही ऐड करेंगे जिसमें ये कुक हो जाएगा। हमने ज़्यादा ओवर पानी नहीं करना वरना प्रेशर कुकर में पानी बाहर आएगा, जब ये इसका विसल यानी वेट इसका चलने लगेगा तो पानी बाहर आएगा स्टीम के साथ। हमने इतना ही पानी ऐड करना है, यानी इसके लेवल से तकरीबन क्वार्टर लेवल तक पानी होना चाहिए। ये मटन को आपके स्कीवर भी हमारे फ्राई होने शुरू हो गए हैं और इन पर भी गोल्डन मार्क आने शुरू हो गए हैं। जब ये फ्राई हो जाएंगे तो हम इनको निकाल कर डिजोल्व पेपर पर रख देंगे और फिर हम एंड पर गार्निश के लिए इनको ऊपर सर्व कर देंगे। और ये पानी पकने लग गया, अब हम इसको हम लिड कवर करके 10 मिनट तक हम इसको टाइम देंगे। हमने 10 मिनट से ज़्यादा इसको टाइम नहीं देना क्योंकि हमने इस मटन को फुली कुक नहीं करना, बल्कि हमने 85% तक इसको कुक करना है। 80% तक इसमें कुक होगा, फिर हम इसको मटन को हम निकाल लेंगे और इसकी ग्रेवी को हम छान लेंगे, फिर इसकी यखनी को अलहदा कर देंगे और ग्रेवी को हम भुनेंगे। फिर इसमें हम ये सेपरेट किया हुआ मटन उसमें ऐड करके दोबारा हम उसको 10 मिनट तक भूनेंगे ताकि तमाम ग्रेवी का टेस्ट मटन के अंदर चला जाए, और फिर हम यखनी का पानी उसमें ऐड करेंगे। बिगिनर लड़कियों के लिए है जो नई नई कुकिंग सीख रही हैं, क्योंकि उनको पता नहीं चलता कि हम इस मटन को कितनी देर तक कुक करें। बाज़ अकात उनसे ज़्यादा कुक हो जाता है और बाज़ अकात अगर कम होगा तो फिर उसको हम और टाइम दे देंगे, यानी यखनी में भी हम इस मटन को कुक कर सकते हैं अगर थोड़ा सा कच्चा रह जाए तो। लेकिन अगर इसी पॉइंट पर कुकर में ज़्यादा गल जाएगा तो फिर हमसे इसको दम देते वक्त हमसे सेट नहीं आएगा, इसका रेशा टूट जाएगा। उसको अब हमने निकाल लिया था, अब मैंने इसकी ग्रेवी को अच्छी तरह से भून लिया था। अब ग्रेवी अच्छे से भून गई है, इसमें मेजर करके हम पानी ऐड करेंगे। अगर आपके पास चावल की क्वांटिटी 1 kg है तो इसमें हम 1.5 kg पानी ऐड करेंगे, यानी चावल की क्वांटिटी के 1.5 गुना ज़्यादा पानी ऐड करना, हमने 2 गुना पानी ऐड नहीं करना। चावल को भी हमने ज़्यादा देर पानी में सोक नहीं करना वरना चावल दम देते वक्त टूटेंगे और वो खिले खिले तैयार नहीं होंगे। और यहाँ पर मैंने कुछ मटन के पीसीस को निकाल लिया था और इसको हम ऑयल में इस तरह से रोस्ट कर लेंगे। आपने अच्छे अच्छे
के जो नली वाले पीस हैं उनको निकाल कर रोस्ट करना है, ताकि जब हम उनको पुलाव के ऊपर अरेंज करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छे लगेंगे। अब जब इनका कलर गोल्डन होना शुरू हो जाएगा इस तरह से, तो हम इसको स्टेन आउट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो सारे मटन को भी इस तरह से रोस्ट करके इस तरह पकते हुए यखनी में ऐड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने थोड़े से ये पीसेज निकाले हैं, इसको इस तरह से रोस्ट कर लिया। इसको भी हम अरेंज करेंगे और जो हमने मटन कबाब स्कीवर फ्राई किए थे उनको भी हम पुलाव के ऊपर अरेंज कर देंगे। जब उसके साथ पुलाव की गार्निश होगी तो वो एक टेम्पटिंग से चावल पुलाव जो होगा, हमारा चावलों का पुलाव तैयार होगा। अब ये पानी में बॉयल आना शुरू हो गया था, अब इसमें हम सोक किए हुए चावल ऐड कर देंगे। जब चावल तकरीबन पानी डिजॉल्व करना शुरू कर देंगे तो इसमें अब मैंने थोड़े से मिंट लीफ भी ऐड कर दिए और ये ड्राई स्पाइसेस भी इसको हम ऐड कर देंगे। इसको हम एंड पर ही ऐड करेंगे ताकि इनकी खुशबू भी कायम रहे और हमारे पुलाव का कलर भी ख़राब ना हो। ये कोशिश करें जब आप पुलाव को सिमर करें, दम देने लगे, तो उसी वक्त इन गरम मसालों को ऐड करें। इससे हमारे चावलों का कलर भी ख़राब नहीं होगा और उनकी खुशबू भी कायम रहेगी। अब जब चावल पानी को अच्छी तरह से सोक कर लेंगे, फिर हम इसको 10 मिनट तक हम इसको सिमर कर देंगे। 10 मिनट से ज़्यादा हमने इसको दम नहीं देना। 10 से 15 मिनट ये कच्ची बासमती के चावल हैं, 10 से 15 मिनट में ये तैयार हो जाएंगे। जब हमने इसको वॉश करके पानी में डिप करके रखना है, यानी सोक करना है, तो फिर भी हमने 10 मिनट तक ही इसको सोक करना है। जो ही चावल का कलर चेंज होने लग जाएगा, यानी सफ़ेद रंग के हो जाएंगे, तो फिर हम उसका पानी ड्रेन कर देंगे। ये भी एक ख़ास टिप्स थी जो मैंने आज आप लोगों के साथ शेयर की। जितना हम चावलों को ज़्यादा देर तक भिगोएंगे उतना उसका दम अच्छा तैयार नहीं होगा। बाज़ लोग उसको एक घंटे तक पानी में सो करके रख देते हैं, तो फिर इसी तरह परफेक्टली दम नहीं तैयार होता। अगर आपके पास पक्की बासमती यानी सेला चावल है तो उसको फिर उस हिसाब से ही एक घंटे के लिए सो करें। अच्छी तरह से यानी इसका पानी ड्राई हो गया है, अब इसको हम इसका लिड कवर कर देंगे और इसको 10 से 15 मिनट तक के लिए इसको स्टीम दे देंगे, यानी कि सिमर कर देंगे। अब मैंने हैवी बॉटम तवा आयरन का था, इसको मैंने गर्म होने के लिए रख दिया। अब तवा गर्म हो गया, अब इसके ऊपर हम ये कढ़ाई रख देंगे और तकरीबन 10 मिनट तक इसका दम बहुत अच्छा तैयार हो जाएगा। अब हमारे चावलों का दम तैयार हो चुका, इसको मैंने डिश आउट कर लिया। ये देख सकते हैं कितना खिला खिला हमारा चावल तैयार हुआ है, ये बिल्कुल भी टूटे नहीं हैं। अब इसके ऊपर हम ये रोस्ट किए हुए मटन के पीसेज इस तरीके से हम अरेंज कर देंगे इसको सेंटर में, और साइडों पर हम फ्राई किए हुए कबाब अरेंज कर देंगे, और थोड़ा सा मैंने यहाँ फ्राई किया हुआ प्याज भी इसके ऊपर इस तरह से छिड़क दिया, और ये धनिए के सब्ज़ धनिए के पत्ते भी छिड़क दिए। इस तरीके से इनको इनके साथ इनकी गार्निश कर दी। ये हमारा बहुत ही शानदार सा मज़ेदार देगी पुलाव तैयार हुआ है। ये बिल्कुल सेम उसी तरह जिस तरह शादी और ब्याह में देग में हम पुलाव तैयार करते हैं, सेम उसी तरह और उसी तरह का इसका टेस्ट है। मेक श्योर आप इसको ज़रूर ट्राई करेंगे। अब मैं इसको चिकन कौरमे के साथ, दही के रायते के साथ, और साथ में सलाद होगा उसके साथ सर्व करूँगी। आप इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। और यहाँ पर मैंने साथ में कद्दू की बर्फ़ी भी बनाई है, वो भी आपके साथ इंशाल्लाह आने वाली वीडियो में मैं शेयर करूँगी। मेक श्योर आप इसको ज़रूर ट्राई करेंगे और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आप लोगों को बहुत ज़्यादा खुश रखे। अगर आप चाहते हैं कि मेरी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिले, तो इस सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करें और बेल आइकन को क्लिक करें और थम्स अप दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।